नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम प्रोफेसर कुलविंदर सिंह है और सक्सेस फॉर एवर जो हमारी एक सीरीज है अ, अपने बिजनेसमैन और प्रोफेशनल्स के लिए, उसमें आज ऑपरेट टाइपराइटर की खूबियां बताते हुए मैं इस शब्द के द्वारा बताने की कोशिश करूंगा। टाइपराइटर पुराने टाइम में होता था, जिसको नया स्वरूप कंप्यूटर आ गया। उसका एक टाइपराइटर का कीपैड होता था, उसको पूरी चीज को प्रेस करके बताना पड़ता था। तो इसमें कुछ चीजें बहुत, ना तो हल्के से छोड़ सकोगे तो वो प्रिंट ही नहीं आएगा, पूरा दबाओगे तो ही प्रिंट आएगा, और अगर एक बार दबा दिया तो वो टाइप हो गया तो वो ओवरराइट नहीं हो सकता, वो मिटेगा नहीं उसको। तो इसलिए तीन चार चीजों को एक ही चीज में हल्के से नहीं दबाना, और जब दबाना है तो ये सोच के दबाना कि यही बटन दबाना है, क्योंकि वो मिटेगा नहीं। और इसका मतलब हो गया ओ ओवरराइट नहीं हो सकता, इसको पहले ध्यान में रखना है। पी प्रैक्टिस, बहुत प्रैक्टिस करनी है जीवन के लिए भी। हर एक क्षेत्र में हमें बहुत सारी, हम बच्चों को, अपने छोटों को बहुत कुछ कह देते हैं कि आप ये प्रैक्टिस करो, वैसे प्रैक्टिस करो, ऐसा करो, वैसा। हमारे जीवन में भी वो बदलाव, वो चीजें आ जाएं तो मजा आ जाए। देन एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ओपीई, एक्सपर्ट। एक्सपर्ट होना, स्पीड होना टाइपराइटर की सबसे बड़ी खूबी है। आप देखते होंगे अभी भी कभी किसी बिजली घर के बाहर जाना हो, वहां टाइपराइटर देख करके लोग बैठे हैं। अगर कहीं कोर्ट में चले जाओ तो वहां पे भी बाट टट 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 2 मिनट में वो टाइपराइटर में आपका एफिडेविट बना के आपको दे देते हैं। तो ये क्या है? स्पीड। एक्सपर्ट ने पता है कौन सा वर्ड कहां पर है और कैसे। आर्टिस्टिक। आर्टिस्टिक मैं ना इस तरीके से बताना चाहूंगा कि एक मुंबई के एक क्लर्क थे, और वो साउथ इंडियन थे, और मेरे को एग्जैक्ट नाम नहीं पता, शायद पाटिल थे। अभी पीछे एक प्रोग्राम में उनको मैंने देखा। वो टाइपराइटर से लोगों की तस्वीरें बना देते हैं। उन्होंने दुनिया के कोई राष्ट्राध्यक्ष जिनकी नहीं बनाई हो, उनसे मिले नहीं हो, ऐसा नहीं है। और वो टाइपराइटर के बदौलत पूरी दुनिया में कम से कम 20 से ज्यादा उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं। एक टाइपराइटर में कितनी खूबियां हो सकती है। आर्टिस्टिक हो सकता है, ओवरराइट नहीं करना, प्रैक्टिस करना है, स्पीड, एक्सपर्ट, टेक्निक, OPERA, आर्टिस्टिक के बाद टी, टेक्निक। टेक्निक इसमें बहुत बड़ी मैटर करती है। आपकी उंगलियों का ध्यान रखना, उंगलियों का चलना, उंगलियों की स्पीड, मतलब ऐसे काम ना करें कि जिससे आपकी उंगलियां हर्ट हो जाए और आपको कल चलाने में। एंड लास्ट, एंथुजियाज्म एंड एंजॉयमेंट। उसे करते हुए आप बाकी काम भी साथ साथ कर लेते हैं। आप इससे बात कर रहे हैं, उससे इधर देख रहे हैं, ऐसा सब। तो ये तब कब पॉसिबल है? बहुत जबरदस्त आपका एक्सपर्टाइज उसमें आना चाहिए। बिजनेस में, जिंदगी में, ये दोनों चीजों में आप अगर इस टाइपराइटर से कुछ सीख सको तो कितना कुछ मिलेगा। ये ऐसा ही है कि जैसे आप समझ लीजिए कि मेरे को एक टाइपराइटर, हम ना कुछ अलग अलग अलग, जैसे पिछली वीडियो में हमने चेस लिया था, इसमें टाइपराइटर के लिए अलग अलग चीजों को भी लेके अपने जीवन में उनके उदाहरण, उनसे शिक्षा लेके अपने आप को आगे बढ़ाना, ताकि हम बिजनेस के तौर पर, प्रोफेशनल्स के तौर पर अपने आप को सुदृढ़ कर सके, मजबूत कर सके, आगे बढ़ सके। क्योंकि जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, और फिर मौके दोबारा आते हैं ना, तो वो कई चीजें नुकसान के तौर पे पहले ही दे के जा चुके होते हैं। इसलिए कोशिश करें कि हर बार नया सीखने से पहले पहले वाली चीजों को एक्सपर्टाइज कर लें। थैंक यू। जय हिंद।